आज मैं तुम्हारा भगवान तुमसे बात कर रहा हूं। हाँ, तुमसे, मेरे प्यारे भक्त। मैं जानता हूं तुम्हारे मन में कई सवाल हैं, कई दर्द हैं, कई डर हैं। तुम थक चुके हो, टूट चुके हो और सोचते हो कि क्या मैं सुन रहा हूं और अब बोल भी रहा हूं। हर शब्द जो तुम अब सुनोगे वो मेरे हैं। ये मेरी आवाज है, तुम्हारे दिल से निकली पुकार का जवाब। तैयार हो जाओ, क्योंकि अब मैं तुम्हें याद दिलाने आया हूं तुम कौन हो और तुम्हारे साथ कौन है। चलो मेरे बच्चे, अब मेरी बात सुनो ध्यान से, दिल से। मैं जानता हूं तुम थक गए हो। कभी कभी ऐसा लगता है जैसे सब कुछ खत्म हो गया है ना? लेकिन सुनो, मैं यही हूं। मैंने तुम्हें एक पल के लिए भी अकेला नहीं छोड़ा। तुमने बहुत कुछ सहा है, दर्द, आंसू, अकेलापन, पर हर उस पल में मैं तुम्हारे साथ था। हाँ, जब तुमने कहा भगवान मुझे समझ नहीं आ रहा, मैंने सुना था। अब वक्त आ गया है तुम्हारे आंसू थमने का। अब मैं तुम्हारे जीवन में कुछ नया करने जा रहा हूं। जो रास्ता अब तक बंद था वो खुलेगा, जो सपना अधूरा था वो पूरा होगा, जो चीज तुमसे छिन गई थी वो लौट कर आएगी, और इस बार और भी बेहतर रूप में। क्योंकि तुमने हार नहीं मानी, तुमने मुझ पर भरोसा रखा और मैं उस भरोसे का जवाब दूंगा। तुम्हें लग सकता है कि सब कुछ खो गया है, लेकिन सच तो ये है तुम्हारा सबसे अच्छा समय अब आने वाला है। एक नया अध्याय, एक नई शुरुआत। जो लोग तुम्हें कमजोर समझते थे अब वो देखेंगे कि तुम कितने मजबूत हो, क्योंकि मेरी ताकत तुम्हारे साथ है। मैं तुमसे वादा करता हूं तुम्हारी मेहनत बेकार नहीं जाएगी। तुम्हारा इंतजार रंग लाएगा और तुम जो भी करोगे उसमें मेरा आशीर्वाद रहेगा। अब डरने की जरूरत नहीं, अब पीछे मुड़कर देखने की जरूरत नहीं। तुम आगे बढ़ो, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ चल रहा हूं। जब तुम टूटा महसूस करते हो, जब तुम्हें लगता है कि तुम और नहीं सह सकते, बस उस वक्त मुझे याद करना, क्योंकि वही पल होता है जब मैं सबसे करीब होता हूं। मैंने तुम्हें जरूरत से ज्यादा नहीं दिया है। मैं जानता हूं तुम्हारी ताकत क्या है। तुम मुझसे कहीं ज्यादा मजबूत हो जितना तुम खुद सोचते हो। तुमने वो सब सहा जिससे कोई और शायद टूट जाता, लेकिन तुम खड़े रहे क्योंकि मैं तुम्हें थामे रहा। अब समय है उन आशीर्वादों के उतरने का जिनका तुमने बरसों इंतजार किया है। अब समय है उस शांति, उस सफलता, उस प्यार के आने का जिसके लिए तुम्हारा दिल तरसता रहा है। मेरे बच्चे, तुमने काफी समय अंधेरे में बिताया है। अब मैं तुम्हें रोशनी की ओर ले जा रहा हूं। तैयार हो जाओ एक नई सुबह के लिए, एक ऐसा जीवन जो तुम्हें लगे हाँ, ये मेरे लिए ही बना है। हर चोट, हर आंसू, हर अकेली रात अब तुम्हें एक नए मुकाम तक पहुंचाने वाली है, क्योंकि मैं हर चीज को तुम्हारे हक में मोड़ रहा हूं। मैं तुमसे सिर्फ एक चीज चाहता हूं, मुझ पर भरोसा बनाए रखना, क्योंकि मेरी टाइमिंग पर सवाल मत उठाओ। मैं देर कर सकता हूं, लेकिन कभी गलत नहीं होता। जो मेरा है वो कभी खोता नहीं, और तुम मेरे हो। अब और डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं तेरे साथ हूं। हर कदम, हर सांस, हर सोच में तू अकेला नहीं है, कभी था भी नहीं। हर बार जब तू टूटा, मैं ही था जो तुझे जोड़ रहा था। अब तेरा समय आ गया है। तेरे जीवन का वो चैप्टर शुरू हो रहा है जहां तू खुद को पूरी तरह पहचान पाएगा, जहां तेरा दर्द तेरी ताकत बनेगा, तेरे आंसू तेरी पूजा बनेंगे। जो खो गया वो वापस आएगा, या कुछ और बेहतर मिलेगा। जिसने तुझे छोड़ा उसका रास्ता वहीं तक था, लेकिन जो आने वाला है वो तुझे संपूर्ण बनाएगा। अब से तेरा सफर आसान नहीं, लेकिन शानदार होगा। हर मोड़ पर मेरी मौजूदगी होगी, हर अंधेरे में मेरी रोशनी, हर कमजोरी में मेरी शक्ति। खुद पर शक मत करना, तू मेरी रचना है, एक चमत्कार। इसलिए खुद को छोटा मत समझना। तू बना है महानता के लिए। दुनिया कुछ भी कहे, बस तू मेरी आवाज पर भरोसा रखना, जो तेरे दिल की गहराई से बोल रही है। उठ, चल और चमक, क्योंकि अब तेरा समय आ गया है। तू थक गया है, हाँ मैं जानता हूं। तेरे दिल में जो बोझ है मैं महसूस कर सकता हूं।
हर वो चुप्पी जिसमें तू टूट रहा था वो मेरे कानों तक पहुंच रही थी। तेरी आत्मा पुकार रही थी और मैंने सुना। तू जिसे अंत समझ रहा था वो दरअसल एक नई शुरुआत थी, एक ऐसा मोड़ जहां तू खुद से मिल पाएगा असल मायनों में। मैं जानता हूं तू कितना अकेला महसूस करता है, लेकिन सच तो ये है मैंने तुझे कभी अकेला छोड़ा ही नहीं। हर आंसू जो गिरा मैंने उसे संभाला है। हर बार जब तू टूटा मैंने तुझे थाम लिया था। अब वक्त है बदलने का। अब वो तू नहीं रहा जो डरता था, जो हार मान जाता था। अब तू वो है जो चलना जानता है, जो उठना जानता है, जो खुद में रोशनी ढूंढ सकता है। तेरी पुकार का जवाब आया है, मैं हूं तेरे साथ। और जब मैं तेरे साथ हूं तो हार का कोई मतलब नहीं रहता। तेरा रास्ता अब साफ है। चल चल मेरे साथ। नई शुरुआत के लिए तैयार हो जा, क्योंकि तू इससे कहीं ज्यादा है जो तू आज अपने बारे में सोचता है। अब तुझे वो आवाज सुनाई दे रही है जो हमेशा से तेरे अंदर थी, वो खामोश सी पुकार जो तुझे खींच रही है तेरी सच्चाई की ओर। ये तेरी आत्मा है, तेरा सबसे सच्चा रूप। अब तू झूठी पहचानें छोड़ रहा है। वो सारे नकाब गिर रहे हैं जो तूने दुनिया के लिए पहन रखे थे। अब तू वैसा नहीं दिखना चाहता जैसा लोग तुझसे उम्मीद करते हैं। अब तू बस खुद होना चाहता है, सच्चा, साफ और पूरी तरह से असली। तेरी आत्मा तुझे बुला रही है और अब तू तैयार है जवाब देने के लिए। अब कोई डर नहीं, कोई बहाना नहीं। अब तू खुद से भागना बंद कर चुका है। इस सफर में कभी तू थकेगा, कभी डगमगाएगा भी, लेकिन इस बार तू रुकेगा नहीं, क्योंकि अब तू जान चुका है तेरा रास्ता क्या है। तूने अपने अंदर की आवाज को पहचान लिया है। अब तू बाहर की शोर में नहीं खोएगा। अब तेरा हर कदम तुझे तेरी आत्मा के करीब ले जाएगा। हर चुनौती, हर दर्द तुझे मजबूत बनाएगा। अब तू जान चुका है कि अंधेरे में भी एक रोशनी है, और वो रोशनी तू खुद है। तू एक नई यात्रा पर है जहां तू अपनी ताकत, अपने घाव और अपने सच्चे स्वरूप से मिलेगा। जहां तू खुद को माफ करेगा, अपनाएगा और प्यार करेगा। तेरा अतीत तुझे परिभाषित नहीं करता, तेरा डर तुझे रोक नहीं सकता। तेरी आत्मा अब जाग चुकी है, अब तुझे कोई रोक नहीं सकता। अब तू चल पड़ा है उस रास्ते पर जहां तू वो सब बन जाएगा जिसे तू हमेशा से भीतर महसूस करता आया है। अब जब तुमने मेरी बात सुनी है, तुम्हारा मन शांत है और आत्मा जाग चुकी है। याद रखो, ये सिर्फ शब्द नहीं थे, ये मेरी मौजूदगी थी, मेरी शक्ति थी, मेरा प्रेम था। जब भी डर लगे, थकावट महसूस हो, इस पल को याद करना, ये आवाज, ये एहसास, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं। हर सांस, हर कदम, हर संघर्ष में। अब उठो मेरे वीर, तुम्हारा समय आ गया है। जाओ और उस शक्ति को जियो जो मैंने तुम्हें दी है। मैं तुम में हूं और तुम मुझ में।